कभी ये दावा कि वो मेरा है, कभी ये डर कि वो मुझसे जुदा तो नहीं, कभी ये दुआ कि उसे मिल जाए सारे जहां की खुशियाँ, कभी ये खौफ कि वो खुश मेरे बिना तो नहीं, कभी ये तमन्ना कि बस जाऊं उसकी निगाहों में, कभी ये डर कि उसकी आंखों को किसी ने देखा तो नहीं, कभी ये ख्वाहिश के ज़माना हो मुंतज़िर उसका, कभी ये वहम कि वो किसी से मिला तो नहीं, कभी ये आरज़ू कि वो जो मांगे मिल जाए उसे, कभी ये वसवसे कि उसने मेरे सिवा कुछ मांगा तो नहीं।